हेलो एंड वेलकम टू एस्थर्स क्लासेस। आज हम मैकेनिज़्म और पैथोफिजियोलॉजी को समझेंगे जिस वजह से कफिंग होती है। एंड विल डील टुडे अबाउट मैकेनिज़्म एंड पैथोफिजियोलॉजी ऑफ कफिंग। सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस एंड व्हाई डू वी कफ। टू अंडरस्टैंड दिस हमें पहले लंग्स के अंदर झांकना होगा और उसके एक स्ट्रक्चर को समझना होगा। जब हम ब्रोंक्यूल्स को या ट्रैकिया के टिश्यूज़ को देखते हैं तो हमें कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिखता है। द अपर लेयर इज़, ये म्यूकस मेम्ब्रेन है और इसका जो फर्स्ट लेयर है वो है गॉबलेट सेल्स विच इज़ मेड ऑफ, ये जो पूरे सेल्स की लेयर है वो बनी हुई है स्यूडो स्ट्रैटिफाइड एपिथेलियम सेल से, जो कि सीलियरी इन नेचर हैं और ये एक सब्सटेंस प्रोड्यूस करती है म्यूकस, जो कि फॉरेन सब्सटेंसेस को या फॉरेन एजेंट्स को ट्रैप करने का काम करता है। फिर उसके बाद हमें दिखता है बेसमेंट मेम्ब्रेन, लैमिना प्रोप्रिया, स्मूथ मसल्स, ग्लैंड्स एंड कार्टिलेज। तो ये एक स्ट्रक्चर है पूरा म्यूकस मेम्ब्रेन का और लंग टिश्यू का। अब कफ कैसे होता है उसको समझेंगे, तो उसके लिए हमें ब्रेन को भी देखना होगा। ब्रेन के एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर को जो कि ग्रीन कलर से मार्क्ड है विच इज़ नोन एज मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। मेड्यूला ऑब्लोंगेटा में के अंदर एक स्ट्रक्चर है जिसे हम NTS बोलते हैं, न्यूक्लियस ट्रैक्टस सॉलिटैरिस। न्यूक्लियस ट्रैक्टस सॉलिटैरिस। तो अब कफ कैसे होता है? जब भी कोई ट्रिगरिंग इवेंट होता है, ट्रिगर्स क्या क्या हो सकते हैं कफ के? केमिकल्स हो सकते हैं जैसे कि साइटोकाइंस और हिस्टामिन्स। जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल हमारी बॉडी में एंटर करता है तो उसके रिस्पॉन्स में उससे फाइट करने के लिए साइटोकाइंस रिलीज़ होते हैं या हिस्टामिन्स रिलीज़ होते हैं। तो ये केमिकल्स ट्रिगर कर सकते हैं कफ को। और मैकेनिकल कॉजेस हो सकते हैं जैसे कि फॉरेन बॉडी की एंट्री या कोई फॉरेन बॉडी जो कि वहाँ के टिश्यू को इरिटेट कर रहा हो, या कोई एबनॉर्मल ग्रोथ जैसे कि ट्यूमर्स और बेनाइन ट्यूमर्स और कैंसर्स। तो ये सारे जब ट्रिगरिंग इवेंट ट्रिगर करते हैं तो वहाँ पर प्रेजेंट कुछ लोकल नर्व्स उसको रिसीव करती हैं और वो ट्रैवल करती हैं न्यूक्लियस ट्रैक्टस सॉलिटैरिस, जो कि मेड्यूला ऑब्लोंगेटा में प्रेजेंट है। ये सारे सेंसेशंस को रिसीव करके वो पहुंचाती हैं NTS में। अब इसके अलावा कई बारी हम वॉलेंटरीली कफ करते हैं। हम खुद चाहते हैं कफ करना, जब या तो हमें कोई कफिंग की आवाज़ निकालनी है या हम कोई चीज़ अगर हमें इरिटेट करती है थ्रोट में तो हम कफ आउट करना चाहते हैं, तो हम वॉलेंटरीली कफ करते हैं। तब कैसे कफ रिफ्लेक्स निकलता है? तो जो हमारे हायर ब्रेन सेंटर्स हैं, जब हम वॉलेंटरीली कफ करना चाहते हैं तो ये हायर ब्रेन सेंटर्स सिग्नल करते हैं डायरेक्टली टू न्यूक्लियस ट्रैक्टस सॉलिटैरिस, जो कि मेड्यूला ऑब्लोंगेटा में प्रेजेंट होता है। ये सेंसरी इन्फॉर्मेशन को रिसीव करते हैं और न्यूक्लियस ट्रैक्टस सॉलिटैरिस में पास करते हैं। अब इन दोनों सेंसेशन को रिसीव, चाहे वो कोई ट्रिगर हो जो कि कफ को ट्रिगर कर रहा है, कोई ट्रिगरिंग इवेंट हो, तो ये जो नर्व्स हैं वो टिश्यूज़ से सीधे लेकर आती हैं NTS में, या फिर अगर हम वॉलेंटरीली कफ करना चाहते हैं तो जो हायर ब्रेन सेंटर्स हैं वो सिग्नल करती हैं NTS को, और इसके रिस्पॉन्स में कफ रिफ्लेक्स प्रोड्यूस होता है। तो जो नर्व सेंसेशन लेकर जा रही हैं ब्रेन की तरफ या न्यूक्लियस ट्रैक्टस सॉलिटैरिस की तरफ फ्रॉम द टिश्यूज़, उस नर्व को हम बोलते हैं वेगस नर्व। उसकी ब्रांचेस होती हैं और वो वेगस नर्व जो भी सेंसेशंस हैं, जो भी ट्रिगरिंग इवेंट है, जब वो ट्रिगर करते हैं तो उस इंफॉर्मेशन को NTS तक लेकर जाती हैं और जो रिस्पॉन्स लेकर वापस आती हैं और कफ रिफ्लेक्स प्रोड्यूस करती हैं NTS से, उन नर्व्स को हम बोलते हैं इफरेंट नर्व्स। इफरेंट नर्व्स जैसे कि फ्रेनिक नर्व्स, वेगस नर्व और स्पाइनल मोटर नर्व। ये नर्व इफरेंट नर्व हम उनको बोलते हैं जो ब्रेन से स्टिमुलस मोटर रिस्पॉन्स को या मोटर इनपुट को लेकर आती है फ्रॉम ब्रेन टू द बॉडी, फ्रॉम सेंट्रल नर्वस सिस्टम टू द बॉडी। उनको हम बोलते हैं इफरेंट नर्व। ये नर्व फ्रेनिक नर्व, वेगस नर्व और स्पाइनल मोटर नर्व का काम होता है। ये कफ रिफ्लेक्स को जो कि
जो भी स्टिमुलस ब्रेन तक पहुंचाया गया है हायर ब्रेन सेंटर्स और वेगस नर्व के द्वारा, उसके रिस्पॉन्स में कफ रिफ्लेक्स प्रोड्यूस होता है। अब कफ रिफ्लेक्स प्रोड्यूस होने के बाद ये रिफ्लेक्स थ्रू द इफरेंट नर्व्स पहुंचती हैं इफेक्टर मसल्स में। इफेक्टर मसल्स रेस्पिरेटरी मसल, लेरेंजियल मसल और ब्रोंकियल मसल को बोलते हैं। ये मसल्स रिस्पॉन्सिबल होती हैं कफ को इनिशिएट करने के लिए। इन मसल्स तक ये सिग्नल्स पहुंचते हैं और एज अ रिस्पॉन्स 3 फेजेस में कफ होता है। फर्स्ट फेज इन्वॉल्व करता है इंस्पिरेटरी फेज। इंस्पिरेटरी फेज में क्या होता है, एक बिग ब्रेथ लेते हैं। बिग ब्रेथ, जैसे ही हम एक डीप ब्रेथ लेते हैं, एक बड़ी सांस अंदर लेते हैं, तो जो हमारी रेस्पिरेटरी मसल्स हैं वो स्ट्रेच हो जाती हैं। और जैसे ही रेस्पिरेटरी मसल्स स्ट्रेच होती हैं विद अ बिग ब्रेथ इन, जो लंग्स के अंदर का प्रेशर है वो इंक्रीज़ होता है। इतनी चीज़ें होती हैं फेज़ 1 में। एक डीप ब्रेथ लेते हैं और डीप ब्रेथ लेने की वजह से रेस्पिरेटरी मसल स्ट्रेच होती हैं और लंग्स के अंदर का प्रेशर इंक्रीज़ होता है। और उसके बाद फेज़ टू है कंप्रेशन फेज़। जब ये सारी चीज़ें फेज़ 1 में हो जाती हैं, एज एन इफ़ेक्ट जो एपिग्लॉटिस है या ग्लॉटिस है वो क्लोज़ हो जाता है। ग्लॉटिस क्लोज़ हो जाता है, तो ग्लॉटिस क्लोज़ होने की वजह से रेस्पिरेटरी मसल्स अब कॉन्ट्रैक्ट करती हैं। रेस्पिरेटरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती हैं और कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से अब जब रेस्पिरेटरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं और ग्लॉटिस बंद है, तो जो लंग्स के अंदर का प्रेशर है वो और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। एज अ रिज़ल्ट फेज़ 3 में जाते हैं। फेज़ 3 इज़ द फाइनल फेज़ विच इज़ नोन एज एक्सपिरेटरी फेज़। एक्सपिरेटरी फेज़ में अब ग्लॉटिस ओपन होता है क्योंकि लंग का प्रेशर बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया है और इस प्रेशर के कारण ग्लॉटिस जैसे ही ओपन होता है, एयर बहुत ही हाई प्रेशर के साथ लंग्स से बाहर पुश आउट होता है, जिसको हम बोलते हैं कफिंग। कफ रिफ्लेक्स इफेक्टर मसल्स में आती हैं थ्रू इफरेंट नर्व्स, और ये इफेक्टर मसल्स इंस्पिरेटरी फेज़ में कैसे काम करती हैं, एक बिग ब्रेथ लेते हैं हम इन रिस्पॉन्स टू द कफ रिफ्लेक्स, और जिसकी वजह से एक्सपिरेटरी मसल स्ट्रेच होती है और लंग्स के अंदर का प्रेशर इंक्रीज़ होता है। और जैसे ही लंग्स के अंदर का प्रेशर इंक्रीज़ होता है, ग्लॉटिस क्लोज होता है। ये फेज़ 2 है। अब इसको बोलते हैं कंप्रेशन फेज़, जिस फेज़ में ग्लॉटिस क्लोज होता है। जब ग्लॉटिस क्लोज होता है तो रेस्पिरेटरी मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है। अब रेस्पिरेटरी मसल्स ने कॉन्ट्रैक्शन किया है और ग्लॉटिस बंद है, तो लंग्स के अंदर का प्रेशर और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। फिर फेज़ 3 में एक्सपिरेटरी फेज़ में ग्लॉटिस ओपन होता है और क्योंकि लंग्स के अंदर का प्रेशर बहुत हाई है, तो हाई प्रेशर के साथ एक साथ एयर बाहर की तरफ पुश करता है लंग्स, जिसको हम बोलते हैं कफिंग। So this was all about the mechanism and pathophysiology of coughing.